सबसे बड़ा दुश्मन तो तू है साले, जब भी बोलता है तब मारते रहता है। तेरी गर्लफ्रेंड से शादी करके मैं पछता रहा हूँ। चल उठा। संजू का अड्डा किधर है? वो भाई भाई बता रहा हूँ भाई। भाई मुझे नहीं मालूम संजू का अड्डा। भाई भाई उधर रहेगा उसका अड्डा उधर। साला बॉस का चला गया। बॉस के गाने पे बम्बू डाल के साला मेरे को ही बॉस बनना पड़ेगा। रीता तो यही नहीं लौड़ा है, मेरे को सब लौड़ा लसन करना पड़ता है। रिया का डॉन तो मेरे को ही बनना पड़ेगा। मुझे गान भी मरवाना पड़े चलेगा, पर बनना पड़ेगा। संजू किधर है बे? संजू मेरे क्या कर तो मारा लुक के डॉन मारेगा चले तो। माफ कर दो। रुक जाओ रे। भाई मैं नहीं हूँ भाई, माफ कर दो भाई, मैं नहीं हूँ भाई मैं नहीं हूँ भाई मैं नहीं हूँ भाई बता दो भाई। हाँ भाई बता दो भाई, बता दो भाई। हाँ भाई बता दो भाई। सॉरी भाई, मैंने नहीं किया भाई, माफ कर दो भाई, मैंने नहीं किया भाई। हट बहुत सारे के आया सबका बाप आया, साले कमीने कुत्ते। मुझे मारने लगा भाई सॉरी भाई। हेलो क्या हुआ? इन लोगों ने भाई बहुत मारा भाई, मैं आपकी इज्जत करता हूँ, इसने कुछ नहीं बोला भाई, बहुत मारा भाई इन लोगों ने भाई। ये तो एक एक की माँ फाड़ डालता।